संडे के दिन तुलसी जी को हाथ क्यों नहीं लगाते? क्योंकि संडे के दिन तुलसी जी में स्वयं कहते हैं तुलसी के पास संडे अर्थात रविवार को स्वयं भगवान नारायण तुलसी के पास शयन करते हैं। तुलसी के पास भगवान नारायण आते हैं और उस समय जब भगवान आते हैं तो तुलसी उनकी सेवा में निमग्न रहती हैं, तुलसी भगवान की सेवा में रहती हैं। और जब वो अपने पति की अर्थात ईश्वर की सेवा में हैं तो आप उन्हें तोड़कर उन्हें डिस्टर्ब ना करें, इसलिए संडे को तुलसी नहीं तोड़ी जाती।